thank कार्यक्रम में नवविवाहित वर वधू का भविष्य सुखमय होने के उद्देश्य से किया गया गोंधल आपने देखा इसी तरह का एक और त्यौहार महाराष्ट्र में प्रचलित है जो शादी के बाद पहले 5 वर्षों तक मनाया जाता है श्रावण महीने के हर मंगलवार को नवविवाहित कन्याएं मां पार्वती की पूजा करती हैं व्रत रखती हैं और परिवार के अन्य महिलाओं के साथ मिलकर तरह तरह के खेल खेल कर रात जगाती है पास पड़ोस की महिलाओं को भी आमंत्रित किया जाता है वो भी बड़े उत्साह से सम्मिलित होती है इस तरह के आयोजनों से नवविवाहित कन्याओं को अन्य परिवार के महिलाओं के साथ परिचय करने का मौका भी मिलता है इन आयोजनों में पुरुषों को हिस्सा लेने की अनुमति नहीं होती शायद यही एक कारण है जिसकी वजह से महिलाएं खुले दिल से इसमें भाग लेती है तो आइए देखते हैं मंगला गौरी का एक आयोजन जय देवी मंगला गौरी दरुस्त करते मनापासून पूजन सोडा माझी वाट मला बोलावतात साजी आंध्रायला मिळणार आहे आज इथेच खेळायचं आता शाळूं शाळकी कठीण आहे ग भाई तुझ्या पुढे खेळायचं म्हणजे चला तर चला खेळा लवकर सुरू करा सुरू कर 我们来给大家。嗯嗯 <laughs> እንትን <laughs> I Let's go. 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 चला ग पिंगा सुरू करा ग गुली म्हणा म्हणा गौरी का त्यौहार नवविवाहित स्त्रिया किस तरह मनाती है यह अभी आपने देखा इसी तरह का एक और त्यौहार है होली होली का पर्व उत्तरी भारत में विशेष महत्व रखता है यह त्योहार उत्तर भारत राजस्थान गुजरात इत्यादि में अलग अलग ढंग से मनाया जाता है मुख्यतः रंग पंचमी के दिन प्रायः सभी राज्यों में स्त्री पुरुष मिलकर आपस में रंग खेलते हैं परंतु महाराष्ट्र में आम तौर पर स्त्रियां रंग नहीं खेलती वो अपने अपने घरों में मेहमानों के स्वागत के लिए नए नए स्वादिष्ट पकवान बनाकर होली और रंग पंचमी का आनंद उठाती है तो आप प्रस्तुत करते हैं महाराष्ट्र का एक स्त्री गीत जिसमें स्त्रियों के इसी विचार को व्यक्त किया गया है रंगोल हले रंगोल हले रंगोल हले रंगोल